बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अनार जन्नत का फल है। हजरत अली से रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अनार खाया अल्लाह ताला ने उसके दिल को रोशन कर दिया। कुरान मजीद ने अनार को जन्नत का मेवा करार देकर मुख्तलिफ मकामात पर जिक्र किया है। अनार दुनिया के कदीम तरीन फलों में शुमार किया जाता है। तौरेत के मुताबिक हजरत सुलेमान के पास अनारों के बागात थे। दोस्तों, अनार में बेशुमार फवाइद हैं। अनार कुदरत का शानदार तोहफा है। इसके दरख्त की छाल, फूल, फल का छिलका और यहां तक के पत्तियां भी मुफीद हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको अनार के फवाइद के बारे में बताने जा रहे हैं। इन फवाइद के बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल करने के लिए आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। हमारे अजीज दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, अनार जायके के लिहाज से 3 अकसाम के होते हैं: अनार शीरीं, अनार तुर्श और अनार मंजूश यानी खट्टा मीठा। ये तीनों ही अकसाम दवा और ग़िज़ाई खुसूसियात से भरपूर हैं। इसके दरख्त की छाल, फूल, फल का छिलका और यहां तक के पत्तियां भी मुफीद हैं। तहकीक ने साबित किया कि अनार में हैरान कुन तिब्बी फवाइद मौजूद होते हैं। इस खुश जायका फल के इस्तेमाल से आप कई ऐसे फवाइद हासिल कर सकते हैं जो आपको महंगी दवाओं के जरिए हासिल होते हैं। अनार में फौलाद और हाइड्रोक्लोरिक एसिड मौजूद होते हैं। अनार खाने से भूख खुलकर लगती है। अनार में मौजूद नमक का तेजाब मैदे को ताकत देता है और ग़िज़ा को हजम करने में मदद देता है और जिस्म में साफ खून पैदा करता है। अनार वर्म जिगर, यरकान, तिल्ली के अमराज, गरम, खांसी, सीने में दर्द, भूख की कमी और टाइफाइड के लिए मुफीद अद्वियाती और कुदरती ग़िज़ा है। अनार के रस में शहद का इजाफा किया जाए तो बुढ़ापे में कमी होती है। अनार फेफड़ों से बलगम निकालकर ताकत देता है। इसमें विटामिन सी, फास्फोरस, सोडियम, कैल्शियम, सल्फर, आयरन जैसे अज्जा भी वाफर मिकदार में पाए जाते हैं। पुरानी खांसी में भी सफूफ इस्तेमाल करना फायदेमंद है। अनार के फूलों के जोशांदे में थोड़ी सी फिटकरी मिलाकर इससे गरारे करना गले की खराबी का बेहतरीन इलाज है। माहिरीन के मुताबिक रोजाना अनार का जूस पीने से कमर के इर्द गिर्द चर्बी का खात्मा होता है, जबकि जहनी तनाव को कम करने के लिए भी अनार के जूस को बेहतरीन टॉनिक करार दिया गया है। इसके अलावा मलेरिया, डेंगू बुखार और खून के सरतान जैसे मरीजों के लिए अक्सीर है। जिनके खून के सुर्ख ज़र्रात कम हो गए हों और शदीद कमजोरी भी लाहक हो, जिगर में सफरा की ज्यादती हो और गर्मी, खून की खराबी, यरकान और दीगर अमराज जिगर के लिए अनार का इस्तेमाल बेहद मुफीद है। कहते हैं कि अनार का फल दिल और दिमाग को इस हद तक फरहत और ताजगी देता है कि एक पैगंबराना कौल के मुताबिक इसके इस्तेमाल से इंसान में नफरत और हसद का मादा जायल हो जाता है। खुसूसन हामला खवातीन के लिए तो ये एक नेमत है जो दौरान हमल फौलाद की कमी, मतली, कै, बदहजमी की कैफियत और मिट्टी खाने की आदत को दूर करता है। अनार खूनी बवासीर या किसी भी वजह से खून के जाया होने से पैदा होने वाली कमजोरी को फौरी तौर पर दूर करता है और कुव्वत बहाल करता है। अनार किल्लत खून दूर करने का एक बेहतरीन जरिया है। दोस्तों, आपको ये बताते चलें कि अनार विटामिन्स और तवानाई का खजाना है। अनार में पोटेशियम, फास्फोरस, आयरन, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, फाइटोकेमिकल्स, एंटीऑक्सीडेंट्स, पॉलीफेनोल
कम कैलोरीज और विटामिन ए, बी और सी मौजूद होते हैं। डायरिया, पेचिश और जोड़ों के दर्द में अनार का इस्तेमाल काफी फायदेमंद है, लेकिन इसका बहुत ज्यादा इस्तेमाल कब्ज का बायस भी बन सकता है। अनार वजन में कमी का बायस भी हो सकता है। 100 ग्राम अनार में 83 कैलोरीज होती हैं, जिससे आप दिन भर बेदार, चौकन्ना और तवाना रहने के लिए तवानाई मिलती है। अगर आप डाइट पर हैं तो अनार जरूर खाएं, क्योंकि इसमें बड़ी मिकदार में फाइबर मौजूद होता है, जिससे आपको भूख कम लगेगी और आपका हाजमा भी तेज होगा। अनार में जज्ब होने वाली चिकनाई मौजूद नहीं होती, जिसकी वजह से ये डाइटिंग करने वालों के लिए बेहतरीन ग़िज़ा का काम देता है। माहिरीन के मुताबिक इसके कुदरती अज्जा मोटापे का बाइस बनने वाले खलियात का खात्मा करके चर्बी पिघलाने में अहम किरदार अदा करते हैं। अगर अनार के इस्तेमाल को मामूल बना लिया जाए तो ये छाती, बड़ी आंत और मसाने के कैंसर के खिलाफ मदाफियत फराहम करता है। इसके छिलके में एलर्जिक एसिड मौजूद होता है, जो जल्द के कैंसर को बढ़ने से रोकता है। इसीलिए ऑन्कोलॉजी यानी रसोलियों के माहिरीन अपने मरीजों को कुटा हुआ अनार बाकायदगी से खाने का मशवरा देते हैं। अनार का बाकायदा इस्तेमाल न सिर्फ प्रोस्टेट कैंसर और आंतों के कैंसर को बढ़ने से रोक सकता है, बल्कि प्रोस्टेट कैंसर के खलियात को खत्म भी कर सकता है। अगर आप रोजाना 8 औंस अनार का जूस पिएं, तो आपकी जिल्द दानों से पाक, जवान और चमकदार नजर आएगी। प्योनिक एसिड की वजह से अनार का जूस आपकी जिल्द को सर्दियों में खुश्की और खुरदरेपन से महफूज रखता है। ये एसिड बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है, जिसकी वजह से बालों के गिरने में कमी वाक़ई होती है। इसी वजह से अक्सर लोग अनार से हासिल करदा तेल को जिल्द और बालों के लिए इस्तेमाल करते हैं। माहिरीन के मुताबिक सुबह नहार मुंह पानी के अलावा अनार का जूस पीना बेहद मुफीद है। अनार का ताजा जूस 1 गिलास गर्म करें। जब भाप निकलना शुरू हो जाए तो उसे नीम गर्म हालत में नहार मुंह पी लें, या फिर मुट्ठी भर अनार दाने को आधे लीटर पानी में 10 मिनट तक उबाल कर निचोड़ें। एंजाइना के मरीजों को ये पानी आम दर्जे हरारत पर सुबह के वक्त पीने को दें। इससे सीने में खिंचाव और दर्द में बेपनाह अफाका होगा। एंजाइना के साथ साथ दिल की रगों की बंदिश, कार्डिक इस्कीमिया यानी दिल को खून की नाकाफी मिकदार पहुंचना, और ऐसे मरीज जो बाईपास ऑपरेशन करवाने वाले हों, उन सबको खाली पेट ये पानी इस्तेमाल करने से बेपनाह अफाका होगा। इससे न सिर्फ खून पतला होगा, बल्कि LDL यानी बुरा कोलेस्ट्रॉल खत्म करने में भी मदद मिलती है। ये HDL यानी अच्छे कोलेस्ट्रॉल की शरह में भी इजाफा करता है। अनार के इस्तेमाल से खून में लोथड़े बनने का अमल रुक जाता है। ये शरियानों में रुकावट पैदा होने से बचाता है, खून के बहाव को बरकरार रखता है, ब्लड प्रेशर मुनासिब करता है और दिल की रगों की अंदरूनी सतह के सख्त होने के अमल को रोककर उन्हें फिर से सेहतमंद बनाता है। जहनी तनाव को कम करने के लिए भी अनार एक बेहतरीन टॉनिक है। माहिरीन का कहना है कि अनार में संतरे और सब्ज चाय से 3 गुना ज्यादा एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं, जो जिस्म को कई फाजिल मादों के असरात से बचाते हैं। इसके अलावा अनार में आयरन, पोटेशियम और मैग्नीज की बड़ी मिकदार मौजूद होती है, जिसकी वजह से इंसानी सेहत पर बहुत अच्छे असरात मुरत्तब होते हैं। दौरान हमल अनार का बाकायदगी से इस्तेमाल एनीमिया और अकड़ाव से महफूज रखता है। अनार खाना आंखों के लिए भी काफी फायदेमंद है। अमराज चश्म के लिए मीठे अनार का रस निकालकर उसे सब्ज रंग की बोतल में 40 दिन धूप में रख दें, फिर इस पानी को सलाई की मदद से आंखों में लगाएं। ये पानी जितना पुराना होगा उतना ही इसके फवायद में इजाफा होता चला जाएगा। अनार के खुश्क छिलके का सफूफ काली मिर्च और नमक के साथ बतौर मंजन इस्तेमाल किया जाए तो दांतों और मसूड़ों की कई तकालीफ से निजात मिल जाती है। इसके बाकायदा इस्तेमाल से मसूड़े मजबूत हो जाते हैं, जबकि खून रिसना भी बंद हो जाता है। प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है
तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में जरूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।